हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं हूं रीमा और आपका स्वागत है मेरे किचन में। और आज मैं बनाऊंगी फ्रेंच फ्राइज़। तो आप देखिए, इसके लिए मैंने मीडियम साइज़ के आलू का यूज़ किया हुआ है। और इसको आप देखिए कैसे कट कर रही हूँ मैं। इसी तरह से आप भी कट करिए। लंबे लंबे स्लाइसेस करने हैं इसके हमें। और फिर इसको मैं 1 घंटे के लिए पानी में रख के छोड़ दूँगी, जिससे कि इसका स्टार्च ख़त्म हो जाए। और फिर इसको देखिए निकाल के रखा है मैंने। अब एक बड़े बाउल में मैंने एक कॉर्नफ्लोर लिया है और ये चावल का आटा 2 बड़े चम्मच, नमक स्वाद के अनुसार। और फिर इसको मैं पानी में मिक्स करूँगी। और जितने भी हमारे फ्रेंच फ्राइज हैं, इसको फिर हमें इसके साथ में मिक्स करना है और इसको फ्राई करना है। तो हमें इसको अच्छे से मिक्स करना है, जिससे कि इस पर सारे जो हमारे फ्रेंच फ्राइज हैं इस पर लेयर लग जाए इसकी। जो कॉर्नफ्लोर होता है उससे हमारे जो ये फ्रेंच फ्राइज हैं वो बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं, तो इसका यूज़ ज़रूर करिए इसमें। अब देखिए ऑयल मैंने गरम कर दिया है, इसमें फ्रेंच फ्राइज को फ्राई करना है। तो ध्यान रखिए, इसमें हमें जितने भी फ्रेंच फ्राइज हैं इसको एक बार में पूरा पकाना नहीं है, इसको हाफ फ्राई करना है। जितने भी फ्रेंच फ्राइज हैं सबको हमें पकाने के बाद इसको ठंडा करना है और उसके बाद इसको फिर हमें दोबारा फ्राई करना है। तो देख सकते हैं कि मैंने इसको हाफ कुक किया है, हाफ फ्राई किया है। एक बार में नहीं पकाना है। जैसे मार्केट में फ्रेंच फ्राइज होते हैं उसको भी ये ऐसे ही बनाए जाते हैं, इसलिए वो बहुत देर तक क्रिस्पी होते हैं। तो हमने सारे फ्रेंच फ्राइज को फ्राई करके उसको थोड़ी देर ठंडा करना है और उसके बाद हमें इसको फिर दोबारा फ्राई करना है। तो मैं सारे फ्रेंच फ्राइज को फ्राई कर रही हूँ। पहले मीडियम आंच रखी है मैंने इसकी। तो आप देख सकते हैं कि जो फ्रेंच फ्राइज है वो मेरी फ्राई हो चुकी है सारी। अब ये ठंडा हो चुका है, इसको मैं दोबारा फ्राई करूँगी। आप इसको घर में एक बार ज़रूर बनाइए, बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत अच्छा स्नैक्स है ये। देख सकते हैं कि जो फ्रेंच फ्राइज है कितनी क्रिस्पी फ्राई हुई है ये। तो दोबारा फ्राई करने का ये एक फ़ायदा होता है कि इसमें जो फ्रेंच फ्राइज है, ये कोई भी चीज़ अगर आप दोबारा फ्राई कर रहे हैं तो वो बहुत ही क्रिस्पी हो जाती है। तो देखिए हमारे सारे फ्रेंच फ्राइज बन के तैयार है। अब इसके लिए हम सॉस बनाएंगे, क्रीमी चीज़ी सॉस है ये। तो एक मीडियम साइज़ का प्याज है, उसको मैंने कद्दूकस करना है। और ये 4 से 5 लहसुन की कलियां हैं, इसको भी कद्दूकस करना है। आप चाहें तो इसको मिक्सी में पीस सकते हैं, इसका पेस्ट बना सकते हैं, मगर मैंने इसको कद्दूकस किया है। एक टमाटर है, टमाटर का भी आप पेस्ट बनाइए या फिर कद्दूकस करिए इसको। इसमें मैंने धनिया का भी यूज़ किया है, धनिया आप चाहे तो यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको स्किप कर सकते हैं। ये बटर डाला मैंने कढ़ाई में। बटर कढ़ाई में डालते ही ये उड़ जाता है, इसलिए इसमें हमें ऑयल डालना चाहिए, जिससे कि ये बटर हमारा जले ना। अब इसमें मैंने कद्दूकस किया हुआ प्याज मिक्स किया है। अब इसको 1 मिनट तक फ्राई करेंगे और उसके बाद जो हमारा लहसुन है कद्दूकस किया वो डालेंगे इसको, और फिर इसको भी पकाना है हमें। जो मार्केट के सॉस होते हैं ये सॉस उससे अच्छा बनेगा, और आप इसको घर में ज़रूर बनाएं। हमें फिर मार्केट से सॉस खरीदने की ज़रूरत नहीं होगी। अब इसमें मैं टमाटर मिक्स करूँगी। इन सारे जो इंग्रेडिएंट्स हैं इनको पकाना है। और इसमें मैंने अरारोट का यूज़ किया है, अरारोट यानी कॉर्नफ्लोर। ये देखिए पानी में मिक्स करके मैंने इसको यूज़ किया है। ये 1 चम्मच है अरारोट, इसको मैंने पानी में घोल के इसमें डाला है और थोड़ा सा पानी और मिक्स करूँगी, जिससे कि ये सारी चीज़ें हमारी कुक हो जाएं। अब इनको हमें पकाना है। ये नमक स्वाद के अनुसार, ½ टीस्पून मैंने इसमें चीनी यूज़ किया है। ये कश्मीरी लाल मिर्च है, इससे बहुत अच्छा कलर आता है इसमें, और हल्का सा तीखा होता है, ये ज़्यादा तीखा नहीं होता है, तो आप इसको यूज कर सकते हैं। और ये सीजनिंग है ऑरिगेनो, जो हमें पिज़्ज़ा खाते वक्त यूज करते हैं, वही है ये। इसको मिक्स किया मैंने और इसमें फिर मैं हरा धनिया डालूँगी। जैसा मैंने पहले बताया कि हरे धनिया आप ऑप्शनल है, यूज कर सकते हैं, अदरवाइज इसको स्किप कर सकते हैं। और ये चीज़ स्लाइस है, चीज़ स्लाइस को डाल के इसको हमें ढक देना, जिससे कि ये हमारे सॉस में मिक्स हो जाए, मेल्ट हो जाए। देख सकते हैं कि जो चीज़ है वो मेल्ट हो चुका है। और हमारी जो सॉस है वो बन के तैयार है। बहुत ही अच्छा कलर आया है इसका
इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा है। तो अब इसको हम सर्व करेंगे। देखिए, आप देख सकते हैं जो हमारा जो फ्रेंच फ्राइज़ है वो बहुत ही क्रिस्पी बना है और ये 1-1.5 घंटे तक ऐसे ही क्रिस्पी रहेगा। तो आप अगर मार्केट से ख़रीद के खाते हैं तो आप इसको घर में बना के ज़रूर खाइए, बहुत ही इजी रेसिपी है। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए।